हेलो एवरीवन, सत श्री अकाल। मैं हरजीत अपने चैनल में आप सभी का स्वागत करती हूँ। आज जो मैं रेसिपी लाई हूँ वो आप सभी को बहुत पसंद आएगी। इसी तरह की और भी रेसिपीज़ देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। इसको सब्सक्राइब करने के लिए नीचे जो रेड सब्सक्राइब का बटन है उसे आप प्रेस कर दें और उसके साथ ही बेल आइकन है उसको भी ज़रूर प्रेस कर दें। तो फिर अब रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। कई बार ऐसा भी हो जाता है कि घर में कोई सब्जी नहीं होती है और हमारा कुछ अलग और टेस्टी सा खाने का मन कर रहा होता है, तो इसके लिए ये वाली रेसिपी जो है बिल्कुल परफेक्ट रहेगी। इसे बनाने के लिए मैंने एक बोल ले लिया है। इसमें मैं डाल रही हूँ 2 कप सूजी। तो इसमें हमने बारीक वाली सूजी का यूज़ करना है। मेरे पास बारीक सूजी नहीं थी, मोटी वाली सूजी थी, तो उसे मैंने मिक्सी में थोड़ा सा चला कर ले लिया है। अब इसमें मैं डालूँगी एक छोटे साइज़ की मेरे पास शिमला मिर्च थी, उसको बारीक काट कर ले लिया है और एक प्याज को भी छोटा छोटा काट कर लिया है। इसमें मैं एक हरी मिर्च भी काट कर डाल रही हूँ। अब इसमें मैं डालूंगी थोड़े से मसाले। तो ये हल्दी डाल रही हूँ मैं थोड़ी सी और रेड चिली पाउडर 1/4 टीस्पून डाल रही हूँ इसमें। नमक इसमें आप अपने स्वाद के अनुसार मिला लें। और अब मैं इसमें मिला रही हूँ थोड़ी सी कसूरी मेथी। इसको दोनों हाथों से मैं क्रश करके इसमें डाल दूंगी। इसको डालने से बहुत ही अच्छा फ्लेवर और टेस्ट आता है। अब इसमें मैं डालूंगी 2 टीस्पून ऑयल और इसे कर लेंगे मिक्स। अब इसका हमने सॉफ्ट सा डो बनाना है, तो इसमें मैं थोड़ा थोड़ा करके पानी मिलाती जाऊंगी और इसको मिक्स करती जाऊंगी। तो अब मैं स्पून को हटाकर हाथ से इसको मिक्स कर रही हूँ। हाथ से अच्छी तरह से गूंद जाएगा। जैसे कि हम आटा गूंदते हैं वैसे ही इसको गूंदना है हमने, क्योंकि सूजी जो है बहुत ज़्यादा पानी को एब्जॉर्ब करती है, इसलिए इसका हम सॉफ्ट सा डो बनाएंगे। इसको हम अच्छी तरह से इस तरह देखिए हाथ से मल मल कर गूंदेंगे। तो ये देखिए मैंने इसको तैयार कर लिया। इसको मैंने काफ़ी सॉफ्ट रखा है, देखिए उंगली से दबाने पे एकदम ये सॉफ्ट है। तो इसको गूंदने में मेरा इतना पानी लगा, ये बड़ा कप पानी का लिया था मैंने और इतना बचा है इसमें से। तो अब इसको कवर करके रख देंगे कम से कम आधे घंटे के लिए। अब आधा घंटा हो गया है तो देख लेते हैं। ये देखिए डो जो है थोड़ा हार्ड हो चुका है, सूजी ने पानी को सोख लिया, एब्जॉर्ब कर लिया है। तो अब इसको हम फिर से सॉफ्ट करेंगे। तो थोड़ा सा पानी हाथ में लेकर इसको हम इस तरह से सॉफ्ट करेंगे, जैसे कि हम आटा गूंथते हैं हथेलियों से मल मल कर इसको हमने अच्छी तरह से सॉफ्ट करना है। इस समय आपने इसे बहुत ही अच्छी तरह से मलना है। करीब 3-4 मिनट तक आपने इसको इस तरह से सॉफ्ट करना है। अगर इसे अच्छी तरह से हम मलकर हाथ से दबा दबा कर नहीं मलेंगे तो जो हमारे सूजी की बॉल्स बनकर तैयार होंगी वो हार्ड होंगी, इसलिए इसे हमने बहुत अच्छी तरह से मलना है। अब ये देखें बिल्कुल सॉफ्ट सा मैंने डो तैयार कर लिया है और अब इसके ऊपर मैं लगा दूंगी थोड़ा सा ऑयल। हाथों पर भी मैं थोड़ा सा ऑयल लगा लूंगी। अब डो में से थोड़ा सा पोर्शन लेकर उससे मैं सूजी के छोटे छोटे से बॉल्स बना लूंगी। तो देखिए इतने बड़े साइज की मैं बॉल्स बना रही हूँ। वैसे आप सर्कल शेप नहीं देना चाहते हो, रेक्टेंगल शेप में भी बना सकते हैं। अब बॉल्स तो बन गई हैं तो इनको कर लेते हैं फ्राई। इसको फ्राई करने के लिए ऑयल को मैंने मीडियम गर्म करके लिया है। अब एक एक करके इसमें बॉल्स को डालते जाएंगे। ऑयल को आपने मीडियम गर्म ही लेना है, नहीं तो अगर आप ज़्यादा गर्म ऑयल में इनको फ्राई करेंगे तो बॉल्स जो है ऊपर से तो अच्छी तरह से फ्राई हो जाएंगी और अंदर से कच्ची रह जाएंगी। अब इनको पलट लेंगे। तो ये देखिए कितनी अच्छी तरह से फ्राई हो रही हैं, आपस में ये बिल्कुल भी नहीं चिपक रहे हैं और इनका कलर भी देखें थोड़ा थोड़ा गोल्डन होने लगा है। अब ये देखें फ्राई हो गए हैं, इनको मैं निकाल रही हूँ। तो एक बैच को फ्राई होने में 3 मिनट का टाइम लगा है। इसी तरह से बाकी के भी हम फ्राई कर लेंगे। तो अब इसके लिए हम ग्रेवी भी तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए मैंने उसी कढ़ाई में ऑयल को कम करके थोड़ा ले लिया है। अब इसमें मैं डाल रही हूँ 2 रफली कट किए हुए प्याज। इनको हमने ऐसे ही रफली कट कर लेना है और इसको करेंगे हम लाइट ब्राउन। अब ये देखिए 1 मिनट में ही ये थोड़े थोड़े फ्राई हो गए, लाइट ब्राउन हो गए हैं। तो इनको निकाल लेंगे। जब ये थोड़े ठंडे हो जाएंगे तो हम इसको मिक्सी के जार में डालेंगे। अब ये मैंने मिक्सी का जार ले लिया है। इसमें मैं ये प्याज थोड़े ठंडे हो गए इनको डाल रही हूँ और साथ में ही मैं इसमें डाल रही हूँ 1 टमाटर और साथ में डालूंगी 3 टीस्पून दही। दही जो आपने लेनी है वो फ्रेश होनी चाहिए, खट्टी नहीं होनी चाहिए। अब इनको हम इकट्ठे ही एक साथ ही पीस लेंगे।
इस तरह से जब हम मसाला बनाते हैं तो ग्रेवी जो तैयार होती है वो बहुत ही स्मूथ और टेस्टी बनती है और बहुत ही जल्दी भी हमारा मसाला भुन जाता है। अब जो ऑयल बच गया था उसी में मैं डाल रही हूँ हाफ टी स्पून जीरा। जीरा क्रैकल हो गया है तो इसमें मैं पिसा हुआ मसाला डाल रही हूँ जो हमने पीस के रखा है। और मिक्सी के जार में थोड़ा मसाला लगा हुआ है तो इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसी में मिक्स कर दूंगी मैं। अब ये देखिए मसाला थोड़ा थोड़ा सा भुनना भी शुरू हो गया है तो इस समय मैं इसमें डाल रही हूँ 1 टीस्पून जिंजर गार्लिक का पेस्ट और इसको अब मिक्स कर लेंगे। मसाले को हमने लाइट गोल्डन करना है, ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है क्योंकि हमने प्याज को पहले ही फ्राई करके ही पीसा है। अब देखिए मसाला जो है लाइट गोल्डन हो गया है तो इस समय मैं इसमें डाल रही हूँ सूखे मसाले। सबसे पहले मैं इसमें डाल रही हूँ 1/4 टीस्पून हल्दी और 1 टीस्पून पिसा धनिया और नमक इसमें आप अपने स्वाद के अनुसार डालें। नमक हमने पहले सूजी की बॉल्स बनाते वक्त भी डाला हुआ है। इनको हिला लेंगे और अब इसमें मैं डाल रही हूँ कश्मीरी रेड चिली पाउडर। ये जो रेड चिली होती है कश्मीरी, ये तीखी बहुत कम होती है, इससे कलर सब्जी में बहुत अच्छा आ जाता है, इसलिए इसको मैं 1 टीस्पून डाल रही हूँ। अब इनको हम थोड़ा सा पका लेंगे जिससे कि मसाले सारे पक जाएं, इनमें कोई कच्चा फ्लेवर या टेस्ट ना रहे। अब आप देखेंगे कि मसाला जो है पूरी तरह से तैयार हो गया है, ऑयल भी सेपरेट हो रहा है साइड से। तो इस समय मैं इसमें डाल दूंगी पानी। तो ये मैं 1 बड़े कप से पानी इसमें डाल रही हूँ। तो 1 कप डाल दिया है, अभी मुझे कम लग रहा है तो आधा कप मैं इसमें और डाल रही हूँ। तो जिस कप से मैं पानी डाल रही हूँ वो काफ़ी बड़ा है, करीब वो 1 गिलास के करीब इसमें पानी आ जाता है। तो इस तरह से मैंने इसमें 1.5 गिलास पानी डाला है। पानी आप इसमें थोड़ा ज़्यादा ही डालें क्योंकि जो सूजी की बॉल्स हम इसमें डाल रहे हैं वो बहुत ज़्यादा पानी को एब्जॉर्ब कर लेती हैं। तो अब इसमें पानी में देखिए बॉईल आ चुका है तो गैस को कर देंगे लो मीडियम और इसको कवर कर देंगे करीब 10 मिनट के लिए। अब 10 से 12 मिनट हो गए हैं तो चेक कर लेते हैं। देखिए आप सब्जी का कलर भी कितना अच्छा आ गया है और ग्रेवी जो है वो थोड़ी थिक भी हो चुकी है। तो अब इसे हम फॉक से चेक कर लेंगे कि ये गल गए हैं कि नहीं। तो ये देखिए बहुत अच्छी तरह से गल चुके हैं। अगर आपको लगे कि इसमें थोड़ी कसर है, अभी थोड़ा से कम गले हैं, हार्ड है, तो आप इनको थोड़ी देर और कवर करके पका लें। अब इसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा हरा धनिया और थोड़ा सा गरम मसाला। इसको हल्का सा मिक्स कर लेंगे और गैस को कर देंगे बंद और सब्जी को हम कवर कर देंगे 2 मिनट के लिए और 2 मिनट के बाद इसे सर्व करेंगे। अब 2 मिनट हो गए हैं तो आप देखें इसका कलर कितना अच्छा आ गया है। तो देखने में जितनी टेस्टी लग रही है खाने में उससे भी ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो इसे अब मैं सर्विंग बाउल में निकाल लूँगी। ये देखें कितनी अच्छी सब्जी बनकर तैयार हुई है। आप इसको रोटी, नान या चावल के साथ सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ही टेस्टी बनती है। अगर आपको रेसिपी पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर भी ज़रूर कर दें। मिलते हैं अगली बार एक नई रेसिपी के साथ। टेक केयर, थैंक्स फॉर वॉचिंग।